नमस्कार मी सविता कांबळे या जागर मराठीच्या चॅनलवर तुमचे सहर्ष स्वागत करते आज पंधरा ऑगस्ट आपल्याबरोबर जागर मराठीच्या चॅनलच्या मुलाखतीसाठी ग्रेट भेट म्हणून पाहुणे आलेले आहेत नन्हे हात फाउंडेशनचे संस्थापक संजय वैष्णव सर आणि सेजल शाह मॅडम आज आपण यांच्याबरोबर थोडं पंधरा ऑगस्ट निमित्ताने यांची जे संस्था आहे आपले जे त्यांनी फाउंडेशन चालू केले जे आपल्या वसईमध्ये राहतात आणि आपल्या वसईमध्येच एक पर्यावरणाविषयी त्यांची खूप सारे त्यांनी एक कामे केलेले आहेत कार्य केलेले आहेत जसे आपले सनसिटीला वगैरे कॉलेजेस महाविद्यालयामध्ये तर आपण त्यांच्याबद्दल जरा थोडं त्यांच्याविषयी जाणून घेऊया की आपण एक कशी त्यांनी संस्था केली कसं त्यांची म्हणजे एक जे नन्हे हात आहे जे नावच एक वेगळं आहे की आपण त्यांच्याबद्दल जरा विचारूया की एक कसे तुम्हाला सर सर संजय सर तुम्हाला एक विचारते मी एक जे नन्य स हात जी नाव है एक वेगर नाम है तो तुम्हारा कल्पना कशी सुसली सबसे पहले तो सबको हैप्पी इंडिपेंडेंस डे हाथ फाउंडेशन की पूरी टीम की तरफ से और जागर मराठी की टीम को भी थैंक यू हम लोग को बुलाया कि हम लोग अपनी बात रख सके तो नन्ने हाथ एक्चुअली ऐसे स्टार्ट हुआ था कि मैं एक स्कूल में टीचर हूँ तो वहाँ पर कुछ बच्चे ऐसे होते थे कि जो फीस नहीं भर पाते थे तो ऐसा स्कूलिंग सिस्टम है या सब जगह पर समझ लो कि बच्चों को बाहर खड़े किया जाता है अच्छा। उनके लेक्चर्स मिस होते हैं उनको प्रॉब्लम होती है और बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि जो भरना चाहते हैं लेकिन उनकी मजबूरी होती है कि नहीं भर सकते अच्छा। तो ऐसे कुछ बच्चों को देख कर, मुझे ऐसा बुरा फील हुआ तो मैं उनके घर पे उनको मिलने गया उनके पेरेंट्स को समझाया कि आपकी वजह से आपके बच्चों को बाहर खड़ा किया जाता है तो जब उन्होंने उनकी मजबूरी बताई तब वो उनके पीछे की मजबूरी समझ में आई तो मैंने सोचा कि उनके लिए कुछ करना चाहिए तो वो फर्स्ट मेरा ऐसा एक्ट था कि यहाँ से कुछ तो होना चाहिए को ऐसे लोगों को थोड़ी हेल्प मिले कि जो मजबूरी में ऐसा उनके साथ में हो रहा है जानबूझ के नहीं करते तो बच्चों के लिए स्टार्ट हुआ था इसीलिए दिमाग में पहला यही बात आया कि नन्हे हाथ फाउंडेशन बहुत अच्छा एक एवड छान नाव मे एक कल्पने मतलब मधुन एवड छान नाव सुचल तेजल मतलब खूब छान सर सेजल मैडम मैं तुम्हारा विचारू शकते ये संस्था अपने कहा मतलब कब स्टार्ट की सो so, ये uh, yeah, हम लोग ने 2019 में हम लोग ने फर्स्ट एक्टिविटी करी थी एंड हम एक्टिविटीज़ कर रहे थे बट देन हम लोग ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया था बट देन वी थॉट कि अगर हम रजिस्टर करेंगे तो लोगों को कॉन्फिडेंस आएगा क्योंकि आजकल फ्रॉड वगैरह होते हैं तो पीपल डोंट बिलीव तो इसीलिए हम लोग ने सोचा कि वेल डू द रजिस्ट्रेशन तो, और हम लोग ने नवंबर 2021 में रजिस्ट्रेशन किया ओके खूब छान सर ये तुम्हें कार्य कुठे कुठे आ कशा पद्धति ने करता एक्चुअली आम्मी सुरू के लिए हम लोगों ने जब स्टार्ट किया था तो हम लोग सिर्फ लोगों को राशन डिस्ट्रीब्यूट करते थे कुछ बच्चों की फीस भरते थे फिर देखा कि दुनिया में और भी प्रॉब्लम्स है जिसपे काम करने की ज़रूरत है तो एक ऐसा इंसिडेंट हुआ कि हम लोगों के एक टीम मेंबर का बर्थडे था एंड हम लोगों ने उस बर्थडे के नाम से 11 पेड़ लगाए लेकिन जब वो पेड़ बढ़ने लगे तो हम लोग को लगा कि ये वाला काम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज अभी पेड़ लगाने की ज़रूरत है जैसे हम लोग देख रहे हैं हर साल गर्मी बढ़ते जा रही है हीट वेव्स आ रही है हर साल रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बन रहा है गर्मी का तो बस वो गर्मी कम करने का एक ही सोल्यूशन है हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं टीवी पे देखते हैं न्यूज़ में सुनते हैं लेकिन करता कोई नहीं है कि इसका सोल्यूशन क्या है उसके लिए कुछ काम करें तो हम लोगों ने यही सोचा है कि हम लोग तो पेड़ लगाएंगे बट हम लोग अपने आसपास वालों को भी थोड़ा सा अवेयरनेस क्रिएट करेंगे स्कूल्स के बच्चों को कॉलेजेस के बच्चों को जो रहने वाले लोग हैं जैसे हम लोग सन सिटी में लगाते तो वहाँ के लोगों का भी सपोर्ट है हम लोग उनसे बात करते हैं उनको उसके फायदे बताते हैं तो आज मतलब इतने लोग हम लोगों से जुड़ चुके हैं कि अभी बहुत बड़े बड़े लेवल पर हम लोग का प्लांटेशन चलता है अच्छा बहुत बहुत अच्छा आहे जसं हे वसईमध्येच राहतात आणि वसईमध्ये त्यांची फाउंडेशन आहे हाथ, तर यांनी वसईमध्ये खूप सारे महाविद्यालय मध्ये शैक्षणिक संस्था संस्थेमध्ये ह्यांनी पर्यावरणाचे केलेले आहे तर त्यांनी जसं झाडे लावले ला, तुम्ही सनसिटीला तर वॉकिंगला गेलाच असाल सनसिटीला जेव्हा वॉकिंगला जाता तेव्हा तिथे पण तुम्ही झाडे लावलेली ला, आहे तर तिथे जी झाडे लावली आहेत तिथं एक बॉटल मी बघितली होती वॉकिंगला जाताना एक बॉटल अशी वरती लटकवलेली असते म्हणजे ती काय कल्पना आणि ती कसं तुम्हाला म्हणजे सुचले सगळ्यांनी तर बघितलंच असेल एक्चुअली हम लोग जब जाते थे प्लांट्स तो लगा लिए बहुत लोग प्लांट्स लगा लेते हैं बट उसको बचाए कैसे उसके पीछे कोई नहीं सोचता है नहीं। तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोगों ने जो झाड़ लगाए वो हमारी जिम्मेदारी है तो हम लोग बैग में बॉटल्स लेकर जाते थे घर से पानी लाकर तो बॉटल्स में पानी डालते थे अब और भी लोग होते थे जो पानी डालना चाहते थे बट उनको पता नहीं होता था कि कैसे करें तो हम लोगों ने वही बॉटल्स से आइडिया लिए हम लोग के फाउंडर है ललित चौहान उन्होंने ये आइडिया लगाया कि ये बॉटल्स को ही अगर हम लोग झाड़ पे लगा दे तो जो भी वॉकिंग को आते हैं पानी लेकर आते हैं बॉटल में पानी बच गया है तो वो झाड़ वाले बॉटल में डाल के जा सकते तो इससे फायदे क्या होते हैं एक तो के जो फेंकने वाली बॉटल्स है जो प्लास्टिक वेस्ट जो बहुत ज़्यादा होता है उसका एक रीयूज हो जाता है दूसरा के झाड़ को जितने पानी की ज़रूरत है उतना ही पानी उसमें जाता है तो पानी का वेस्टेज भी कम होता है और झाड़ को भी एक एक बूंद करके पानी वो दिन भर मिलते रहता है तो इसीलिए वो छोटा सा सप्लायर है पानी का तो उसको हम लोगों ने नाम दिया छोटू सप्लायर तो आप उस तरफ वॉक करने जाओगे समर्स में मोस्टली तो आपको बॉटल जरूर दिखेगी खूब छान कल्पना जी आणि या मी विचारते की जे तुम्ही जे लावले बॉटल्स त सीजन मॅडम म्हणजे ते लोकांचा किती तुम्हाला सहभागय तसा म्हणजे का त्याच्यामध्ये काय काय त्यांचा हे मिळालं तुम्हाला पर्यटनचा स्टार्ट uh, ऐसे हुआ था कि वहाँ पे बहुत सारे वॉकर्स आते थे तो वी स्टार्टेड कि हम लोग ने रिक्वेस्ट करना स्टार्ट किया कि आप आ रहे हो तो सिर्फ़ एक बॉटल पानी लेकर आओ तो एक एक एक-एक करके अभी इतने सारे लोग वहाँ पे पानी लेकर आते हैं और प्ला प्लांट्स में पानी डालते हैं कि एक्चुअली हमारा काम कम हो गया है हमको सिर्फ वहाँ पे जाना होता है और हम लोग सिर्फ देखते हैं कि दे आर प्रॉपरली बॉटल लगे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है बस बट अभी एक्चुअली हम लोग को बहुत ज्यादा नो सपोर्ट मिल रहा है वहाँ के लोकल से अच्छा खूब छान मुझे लोग सहभागे है सपोर्ट किया है ओके okay. झाड़े जिस जिस हम लोग एक्चुअली पहले कोई भी झाड़ लगाते थे बिकॉज हम लोगों को नॉलेज नहीं था बट हम लोगों को एक नर्सरी वाले मिले उन्होंने बताया कि हम लोग जब कोई भी झाड़ लगाते ना तो एक झाड़ का असर आजू बाजू के झाड़ से लेकर मिट्टी से लेकर मिट्टी में रहने वाले जो इंसेक्ट होते हैं जो जंतु होते हैं उन सब पे असर पड़ता है वहां पे उड़ने वाले जो बर्ड्स है उन पर भी होता है तो आप एक काम करोगे जो यहाँ के लोकल प्लांट है जिसको नेटिव प्लांट बोलते हैं आप गूगल वगैरह पे सर्च करोगे की हर जगह के नेटिव प्लांट्स अलग अलग होते हैं जैसे वसई में जो झाड़ है वो और कोई स्टेट में नहीं चलेंगे वहाँ के और कोई नेटिव होंगे तो अपने यहाँ पे जो झाड़ है हम लोगों के नर्सरी वाले सिर्फ वो ही सप्लाई करते तो उससे एक फायदा ये होता है कि जो बर्ड्स होते हैं ना उनके लिए वो जाने पहचाने झाड़ होते हैं तो उसमें उन लोग बनाते हैं जो जमीन में रहने वाले जो कीटाणु होते हैं जो जंतु होते हैं उनको भी नरिशमेंट मिलता है तो जो बायोडाइवर्सिटी होना चाहिए वो बायोडाइवर्सिटी वैसे वाले प्लांट से ही जनरेट होता है अच्छा तुम्ही तुम्हें हाथ लहान मुलांपासून ते हाँ। एक मुला पक्ष छान काम केलेला आहे Uh, सर uh, संजय सर मैं तुम्हारा विचारते हैं कि जो नन्या हाथ फाउंडेशन है बदल तुम उपक्रम है भविष्य मे क्या उपक्रम है uh, जैसे हम लोग को सबको पता है कि हम लोग का भविष्य है आने वाली जनरेशन जो आज स्कूल में पढ़ रही है कॉलेज में पढ़ रही है तो हम लोग का मेन एम प्लांटेशन के साथ में ये है कि हम लोग वहां पर स्कूल कॉलेजेस में जाए और उनको अवेयरनेस क्रिएट करवाए yeah. उनको पता करवाए या उनको बताए कि आज जो हम लोग काम कर रहे हैं वो फ्यूचर में उनको आगे बढ़ाना है और अभी से अगर उसमें काम करेंगे जैसे ह्यूमैनिटी के लिए काम करेंगे आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत ह्यूमैनिटी की है तो प्लांटेशन के साथ में और भी चीज़ों में ह्यूमैनिटी दिखाएंगे उनको अवेयरनेस होगा तो उन लोग और आगे काम कर सकते तो इसके लिए हम लोग स्कूल्स में कॉलेजेस में ग्रीन क्लब चला रहे सेमिनार्स ले रहे जैसे भाश साहे एक बार तक कॉलेज में पॉलिटेक्निक में ग्रीन क्लब को हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं सेंट पीटर्स कॉलेज में सपोर्ट कर रहे हैं वैसे और दो चार स्कूल से के साथ हम लोग का कोलेब्रेशन है और बहुत सारे स्कूल्स तक पहुंचने का हम लोगों का प्लान है कि सेमिनार्स कंडक्ट करें और बच्चों को ये चीजों के बारे में बताए खूब छान सर तुम्हें काम करता सर नन्ने फाउंडेशन बदल तुम्हें प्रेक्षक सहभागे खूब असेल कि बाबा या छान पर्यावरण करता ते माला ही कराएं कस तुम्हें आवान दयाल तुम्हारे एक्चुअली ये uh, मतलब मैसेज हम लोग देना चाहते कि हम लोग का नंबर ईमेल आईडी हम लोग यहाँ पे दे रहे हैं इनको तो जिसको भी ऐड होना है मेंबर बनना है वॉलंटियरिंग को आना है कोई जरूरी नहीं कि एक बार आ गए तो हर बार आना पड़ेगा या आना ही चाहिए ऐसा कुछ नहीं आपको जब टाइम मिले आप जब भी अच्छा काम करने के लिए रेडी हो आपको टाइम है हम लोग का इवेंट हो रहा है तो हम लोग के साथ ज्वाइन हो सकते हैं हम लोग को मेल कर सकते हैं हम लोग का नंबर दे रहे हैं हम लोग को कॉल करके हम लोग के साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं प्रेक्षक है तुम्हें सबसे पहले तो मैं लोगों को बोलना चाहूंगा कि आजकल टाइम किसी के पास नहीं है तो सबसे इम्पोर्टेंट जो हम लोग दे सकते हैं लोगों के लिए वो है टाइम आप लोग टाइम दो आ जाओ अगर आपको प्लान डोनेट करना है तो जैसे आपको बताया गया नंबर है ईमेल है आप प्लान डोनेट कर सकते हो छोटे बच्चों के लिए कुछ कर सकते हो एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो तो आप हम लोग को कांटेक्ट करके आप डायरेक्टली बच्चों से मिल के बच्चों के साथ में जाके उनकी फ़ीस भर सकते हो कैसे भी करके बच्चों को प्रमोट करो बच्चों को एजुकेट प्रमोट करो और जो अपना नेचर है वो बचाने के लिए जो कर सकते हो आप कर लो थँक्यू सो मच सर सरांनी एवढे संजय सर हे एवढे म्हणजे आपल्या पर, समाजामध्ये पर्यावरणाविषयी एवढे छान जागरूकता आपल्याला दिलेली आहे सेजल मॅडमने आणि हे सर स्वतः टीचर आहेत क्लासेस वगैरे घेतात आपल्या माणिकपूरमध्ये आणि ते करून आपला वेळ ते आपल्या समाजामध्ये दे देत आहे समाजासाठी त्यांच्या पर्यावरणाविषयी एवढा छान करत आहेत आपण त्यांना चांगला सपोर्ट करावा आणि आज जागर मराठीच्या चॅनलवर त्यांनी पंधरा ऑगस्ट निमित्त एवढी छान मुलाखत दिली आहे खूब so, खूब धन्यवाद सर थैंक नमस्कार थैंक यू वेरी मच और इंडिपेन्डंस डेपी इंडिपेन्ड